हाय गाइस। तो आज हम लोग अनबॉक्स करेंगे हैं ये जो हम लोग को बहुत टाइम से खाना था। ये तो इसके अंदर डालना है। अभी हम लोग अनबॉक्स करेंगे। हाँ अनबॉक्स करेंगे एकदम नेचुरल। अभी तक एक भी बार नहीं खोले इसको, हम लोग एकदम लाइव करते हैं। देख लीजिए जैसे कि इसका पैकेट भी ज्यादा टाइम नहीं, 3 बज गया है। हाँ, खाना हाँ। देने जा रहा है, इसको कहाँ निकाल देगा है? रख लो। ये भगवान देखिए गाइस ऐसा है डब्बा इसका गाइस, और ये है और इससे ये निकला है और एक चाकू। अनबॉक्स करते हैं इसको गाइस। कैंची लगाए वो तो आ चुकी है कैंची गाइस। फिर इसको काट दीजिए आमने हाथ। स्मेल इसका इतना अच्छा है ना गाइस। सुनो गाइस, एक साथ सुनो गाइस। बहुत अच्छा। तुम हो ना पगली। हाँ बहुत इतना देखो रैपर ऐसा तो कुछ और नहीं है इसमें खाली लेकिन इसमें ये है गाइस। चलिए इसको काटते हैं, हम काटेंगे। ठीक काट ले। कट ऐसे नहीं बच्चे रहेगा को ये। मौका दे देते हैं। ठीक है, हमें को मौका मिलेगा हर बार। बड़ी हो गई, अरे बुढ़ी हो हाँ गई। तो बड़े लोग को करना चाहिए। पता है मेरी फ्रेंड बोली ना। अरे हम लोग व्लॉग बना रहे। अच्छा थोड़ा सा चाकू से देते हैं काट के, थोड़ा सा इसको दे दो, थोड़ा तुम खा लो, बाकी रखो। हाँ पर ले लो, ले जाओ। लो रख देते हैं। देखिए गाइस रुको डब्बा दे लो। तो हम लोग की मम्मी इतना छीन रही है हम लोग से। इतना रख लेते हो तुम और ये लो डब्बा इसका। तो ठीक है चलिएगा खा। अभी नहीं खाना गई, पहले आप लोग खाइए। सबसे पहला बाइट आप लोग के लिए खाइए। गुड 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 गुड। अब हम लोग खाएंगे। चलो खाओ। 3, 2, 1। भाई मजा आ गया। बहुत टेस्टी है। बहुत टेस्टी हो गया वीडियो। आप लोग मजा नहीं ले पाए। ठीक है बाय गाइस।